Hello children, today we shall do a wonderful story of your syllabus in the Kingdom of Fools, and it is in the syllabus of 9th class. और इसके जो राइटर हैं, he is A.K. Ramanujan. The story basically it's a folk tale, okay, and it has been in the literature of कन्नड़ लैंग्वेज. मीन्स ये जो स्टोरी है इट हैज बीन टेकन फ्रॉम द फोक टेल्स ऑफ इंडिया रिटन बाय A.K. Ramanujan. ओके, तो द स्टोरी इटसेल्फ जैसा कि टाइटल का नाम देख सकते हैं, इन द किंगडम ऑफ फूल्स, मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट अ प्लेस वेयर The fools live, जहां केवल मूर्ख रहते थे, समझदार नहीं रहते थे. एक ऐसे राज्य के बारे में हम पढ़ेंगे जहां केवल मूर्ख रहते हैं. So now we start. In the story we find that there was a king. As the name of the chapter it is quite suggestive. The king himself He was foolish, मूर्ख था वो, and his courtiers also, उसके मंत्री भी मूर्ख थे, okay? So one day, means the king ordered there for a kind of important change, okay? He ordered from the next day. From the very next day, what will happen? Means what should happen? कि जो दिन है वो रात समझा जाएगा और जो रात है वो दिन. Means days will be considered night and night will be considered as days. So he ordered accordingly because the people, common people, they have to follow the orders of the king. तो उसके कारण क्या हुआ? दिन में सभी लोग सोने लगे. ओके, मींस इवन एनिमल्स दे वर ट्रेन्ड और दे गॉट दिस काइंड ऑफ ट्रेनिंग ऑटोमेटिकली. वो भी समझ गए कि दिन में उन्हें सोना होगा और सभी लोग इस तरह से करते थे. एंड एज सून एज द नाइट बिगिन सभी अपने अपने कार्य पर शुरू हो जाते थे. So this was the set. They used to follow such kind of orders. वो ऐसा order इसलिए मानते थे क्योंकि राजा ने कहा था यदि किसी ने follow नहीं किया इस order को then they would be put to death. Means they would be killed. This was the fear that was there in the mind of the common people. तो इसलिए वो कर रहे थे. And in this way the system was going on. In that kingdom of fools, means मूर्खों के राज्य में एक मूर्ख राजा के द्वारा जो मूर्खता से भरा हुआ जो आदेश दिया गया उसका भी पालन किया जा रहा था बड़ी समझदारी से. ओके, मीन्स जो समझदार थे वो भी मूर्खों का जो आचरण है उसको फॉलो कर रहे थे. Now one day what happened? A guru जो गुरु है और उसका जो शिष्य है वो वहां पर घूमते हुए आए और देखने लगे कि बहुत सुंदर राज्य है और काफी खुश हुए वहां घूमकर. तो दे फेल्ट हंग्री देयर वॉन्डरिंग देयर. सो दे ऑलरेडी दे वर वेरी मच हैप्पी बिकॉज एवरीथिंग इट वॉज क्वाइट पीसफुल. सो When they went to that city in that kingdom of fools, so they noticed some important things. And the first thing was that when they went to the city at that time, they could not see anyone. उन्हें कोई दिखाई नहीं दिया. Even the animals were sleeping. Okay, because that was a kind of order. लेकिन ये दोनों नए थे तो उनको पता नहीं था कि यहाँ इस तरह का आदेश पालन किया जा रहा है.
So both felt little bit strange. लेकिन जैसे ही वहां रात हुई तो उन्होंने देखा कि सभी लोग अपने अपने काम पर शुरू हो गए. So this thing was quite strange to them. उनको थोड़ा सा अजीब लगा कि ये क्या हो रहा है. दिन में सो रहे थे, रात को काम करना शुरू कर दिया. So they were hungry by that time. So they thought to purchase something. And that was also a unique thing. Means for everything they thought to buy, they had to pay a dudu. Okay? Means this was the currency. Means this single dudu they had to give. And everything was available. Suppose they were to take a banana or any fruit, whatever grain, whatever they had to purchase, or they were willing to purchase, they had to give only one dudu. So they also thought that it was quite unique thing. It was according to like their capacity, they could afford everything. So the disciple. जो शिष्य था वो काफी प्रसन्न हुआ इस बात को सुनकर. बिकॉज ही वॉज अ ग्लटन. ही वॉज अ ग्लटन. ग्लटन हु इज फॉन्ड ऑफ ईटिंग. तो ही वॉज लाइक दैट एंड ही फेल्ट हैप्पी कि उसको इस बात को देखकर मतलब खुशी हुई कि सब कुछ वो खरीद सकता है. सो इट वुड बी इजी फॉर हिम. लेकिन उसका जो गुरु था वर्ड इट गुरु तो वो समझ गया कि यहाँ जरूर कुछ गलत हो रहा है. तो ही डिड नॉट फाइंड दिस प्लेस राइट. ही थॉट समथिंग वुड बी बैड इट वुड हैपन सून. तो उसने अपने शिष्य से कहा कि ये जगह अच्छी नहीं है रहने के लिए. वी शुड मूव. ही टोल्ड हिज डिसिपल. बट आई टोल्ड यू डिसिपल ही वॉज ग्लटन. ही वॉज ग्रीडी. ही वॉज फॉन्ड ऑफ ईटिंग. तो ही डिनाइड. उसने कहा कि मैं नहीं जाऊंगा, आप जाओ. सो द गुरु लेफ्ट दैट प्लेस. ओके ही लेफ्ट दैट सिटी एंड डिसिपल ही स्टार्टेड लिविंग देयर. बिकॉज एवरीथिंग इट वाज क्वाइट चीप, एवरीथिंग वाज अवेलेबल, इट वाज इन हिज रीच. डिसिपल की रीच में था, मतलब आराम से ले सकता था, कुछ भी प्राप्त कर सकता था. एंड ही बिकेम क्वाइट हेल्दी, यू नो, क्वाइट फैट मैन ही बिकेम. Meanwhile, उस राज्य में कुछ चल रहा था घटनाएं. That was very very important. Listen, क्या हुआ? कोई चोर एक दिन कोई किसी घर में व्यापारी घर में चोरी कर रहा था. और जब वो चोरी कर बाहर आया, क्योंकि वो दीवार तोड़कर घर की दीवार तोड़कर अंदर गया था. He broke into the house. तो जैसे ही उस घर से उसी स्थान से जब वो वापिस आया जहां से दीवार तोड़ी थी, तो अचानक क्या हुआ, द वॉल दीवार उसके ऊपर गिर गई एंड ही डाइड ऑन द स्पॉट. ही चोर वहीं मर गए. नाउ द ब्रदर ऑफ दिस थीफ, द ब्रदर, ओके, नाउ ही फेल्ट वेरी एंग्री. ही बिकेम एंग्री. गुस्से में वो किंग के पास गया, राजा के पास. And he appealed there के मेरा भाई, see what he said. उसने कहा मेरा भाई जो अपना पारंपरिक काम कर रहा था. He was cheating, meaning he was doing that robbery. But he said, you know, manipulated. उसने words को इस तरह से घुमाया कि मेरा भाई जो अपने traditional काम कर रहा था, मतलब traditional काम कर रहा था, पारंपरिक काम कर रहा था, उसको करते हुए इस व्यक्ति के घर की दीवार के कारण वह मृत्यु को प्राप्त, उसकी डेथ हो गई. देन दैट इज व्हाई यू शुड पनिश हिम. ओके, बिकॉज़ इट वाज द किंगडम ऑफ फूल्स, सो यू कुड नॉट एक्सपेक्ट एनी काइंड ऑफ जस्टिस. वहां पे जो भी काम होना था वो मूर्खता के कारण होना था और सभी काम मूर्खता से भरे हुए थे. सो द किंग ही paid heed to his request. मतलब उसकी अपील उसने मान ली. चोर चोरी करते हुए मृत्यु उसकी हो गई तो गलत काम था. और मर्चेंट का जो घर है वो बच गया, चोरी नहीं हुई. लेकिन
उसी को फंसाने के लिए उसके भाई ने उसी मर्चेंट के घर उसी मर्चेंट के ऊपर आरोप लगा दिया। राजा ने कहा उस मर्चेंट को बुलाओ और उसको फांसी पर लटका दो। ही ऑर्डर डायरेक्ट, बट द मर्चेंट व्यापारी जो है उसने भी अपील की, उसने प्रार्थना की, उसने अपनी दलील दी और कहा कि इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, मेरा कोई इसमें सहयोग नहीं है, मेरे ऊपर गलत आरोप लगाया गया है। उसने कहा कि ये सारा काम तो उस दीवार बनाने वाले व्यक्ति का है, मिस्त्री का है, तो हो सकता है उसने गलत ईंटें लगाई हो या जो जो ईंटें हैं वो गलत बनी हो। ये सारा आरोप जो है उस पर लगा दिया। लेकिन जो मिस्त्री है उसने भी अपनी दलील दी कि जब वो अपना काम कर रहा था उस समय उसका ध्यान एक नृत्य करने वाली जो महिला है, नर्तकी, डांसिंग गर्ल, उसने उसका ध्यान भटका दिया। उसने कहा कि बार बार उनके सामने जो सड़क है, गली है, वहां वो घूम रही थी, इस कारण वो उसको प्रॉपर तरीके से नहीं बना पाया था। तो ही पुट द ब्लेम ऑन द डांसिंग गर्ल। सो द डांसिंग गर्ल नाउ शी वाज कॉल्ड एंड शी एक्सप्रेस हर रिक्वेस्ट ऑल्सो, शी एक्सप्रेस हर पॉइंट ऑल्सो, ओके। एंड शी सेड, उसने कहा कि मैं वहां जो बार बार घूम रही थी उसका कारण एक गोल्ड स्मिथ था, सुनार था, क्योंकि उसने कुछ आभूषण बनवाए थे और वो बार बार उनको बनाने में देरी कर रहा था और उसके कारण से उसके पास बार बार जाना पड़ रहा था। सेट इन द फोल्ड ऑफ दैट गोल्ड स्मिथ, उसने बताया कि ये मेरा कसूर नहीं है, उस सुनार का है। सुनाओ द गोल्ड स्मिथ वाज कॉल्ड, उसको बुलाया गया। एंड गोल्ड स्मिथ ऑल्सो पुट द ब्लेम टू अ मर्चेंट, उसने कहा कि ये मेरा कसूर नहीं है, मैं तो खुद जो है मुझे एक बड़े लंबाई ने आदेश दिया था कि उनके घर में विवाह है तो कुछ आभूषण बनवाने थे। तो उसने कहा कि वो कौन व्यापारी है जिसने तुम्हें आदेश दिया था, मैंने पूछा। और वो व्यापारी कौन था, वो वही व्यापारी था जिसके घर पर उस चोर ने चोरी की। तो एक तरह से घूम फिर कर जो अपराध है किसका साबित हो गया, उसी मर्चेंट का जिसके घर पर वो चोर चोरी करने आया था और दीवार गिर गई थी और उसकी मृत्यु हो गई। तो नाउ जस्टिस हैड बीन डन, राजा ने सोचा कि बिल्कुल क्लियर हो गई बात कि यही है। क्लेम मर्चेंट ने फिर से दलील दी कि ये जो घर है ये मैंने नहीं बनाया था, ये तो मेरे फादर ने बनाया, ये मेरे फादर ने, पिताजी ने बनवाया था, इसलिए ये सारा जो इल्जाम है, कसूर है, ये उनका है, मेरा नहीं है। लेकिन उन्होंने दलील दी कि पिता के ही जो कर्म है उनका फल जो है उनके पुत्रों को भोगना पड़ता है। यह दलील जो है राजा ने भी दी और इस तरह से अभी पूरा स्पष्ट हो गया दैट रियल फॉल्ट इट वॉज ऑफ मर्चेंट, इट वॉज प्रूव, इट वॉज नॉट द फॉल्ट ऑफ मर्चेंट but it was proved in the court of that king because the king he was foolish, the court it was foolish and the people ministers they were foolish and they were fighting on an issue which was foolish, okay। so usko ghoshit kar diya gaya ki ab ye merchant ki doshi hai, to kaha ki usko phansi ko latka, to ek phansi ka fanda taiyar kiya gaya, news pe it was arranged और उसको कहा कि राजा ने कहा कि उसको लटका दिया जाए, फांसी पर उसको मृत्यु दंड दिया जाए। और जब ऐसा किया जाने लगा तो जो फांसी का फंदा है वो उसके ऊपर जो ये मर्चेंट है ये बिल्कुल फिट नहीं हुआ, क्योंकि ही वाज थिन मैन, द मर्चेंट ही वाज थिन मैन, तो फंदा जो है वो इसके नाप का नहीं था, फिट नहीं था। और
राजा को लगा कि ये अच्छी तरह से फांसी पर नहीं लटक पाएगा, तो ही चेंज दिस डिसीजन। और ये कहते वो जो मंत्री है ना वो जो व्यापारी है वो बच गया, और किया कि एक जो हट्टे कट्टे व्यक्ति को ढूंढा जाए जो इस फंदे के लिए फिट हो। ओके, तो अब जो राजा के सैनिक हैं, इस कोर्टियर मिनिस्टर वॉट एवर, दे स्टार्टेड सर्चिंग अ पर्सन हु बी इजीली फिटेड इनटू दैट थिंग विश ऑफ द किंग। तो उसने ऐसा ही किया और सेना ने और लोगों ने उसके राजा के सैनिकों ने और उसी शिष्य को ढूंढ लिया जो खा खा कर बहुत ही मोटा हुआ। और उसने पूछा कि मेरा क्या अपराध है, उसने कहा कि तुम्हारा कोई अपराध नहीं है, ये हमारे राजा की इच्छा है तुम्हारे जैसे व्यक्ति को यहाँ पर लाया जाए। और जब उसको फांसी पर लटकाने की तैयारी करने लगे तो उसे अपने गुरु की याद आई, उसको लगा कि उसके वही शब्द याद आए कि ये जो राज्य है ये मूर्खों का है और यहाँ किसके साथ क्या होगा किसी को नहीं पता। तो वो शब्द उसको याद आए, उसने अपने गुरु को याद किया और गुरु जो है उसको बचाने के लिए वहां पर तुरंत ओके। और जब वहां पर गुरु वहां पर आए तो उन्होंने सोचा कि किसको बचाया जाए, तो गुरु ने उसके कान में कुछ सहा इस तरह, जो ये जो डिसाइपल शिष्य के कान में कुछ कहा और उसके कहने के तुरंत बाद गुरु और शिष्य दोनों ने एक तरह की वहां पर लड़ाई शुरू कर दी। गुरु ने कहना शुरू किया कि मैं फांसी पर चढ़ूंगा, शिष्य ने कहना शुरू कर दिया कि मैं फांसी पर चढ़ूंगा, तो एक तरह की वहां पर लड़ाई शुरू हो गई। तभी राजा जो है ठीक है उन्होंने बीच बचाव किया और पूछा क्या है जो तुम चाहते हो कि पहले ये फांसी पर जाए, कभी शिष्य कह रहा है फांसी पर जाए कभी तुम कह रहे हो। तो उन्होंने फिर वो स्टोरी या क्यों ऐसा करना चाह रहे हैं वो बताया। तो गुरु ने कहा कि जो फांसी पर चढ़ेगा पहली बार अब वो इस राज्य का राजा बनेगा अगले जन्म, और जो दूसरी बार चढ़ेगा वो इस राज्य का मंत्री बनेगा। मतलब जो शुरू में फांसी चढ़ेगा वो राजा बनेगा, बाद में फांसी चढ़ेगा वो मिनिस्टर बनेगा। तो इस बात ने राजा को सोच में डाल दिया। He believed whatever the गुरु had said, जो भी राजा को कहा गया गुरु के द्वारा, he believed easily, उसको विश्वास हो गया कि जो गुरु है वो बिल्कुल ठीक है। So they postponed the act of killing, they postponed the act of execution, फांसी का एक कार्यक्रम, ये जो एक्टिविटी थी इसको टाल दिया गया। और चुपचाप राजा और उसका जो मंत्री है उन्होंने राजा और मंत्री ने गुरु और शिष्य का वेश धारण किया, और अगले दिन जो है राजा स्वयं पहले फांसी पर लटका, उसके बाद वो मंत्री फांसी पर लटक गया। इस तरह से गुरु ने अपनी समझदारी से चतुराई से न केवल अपनी जान बचाई अपने शिष्य की जान बचाई और एक तरह से पूरे राज्य की जान भी बचा। और ऐसा करने के बाद में वो वहां से चले गए, और जब वो जा रहे थे तो वहां के जो लोग हैं उसके राजा के जो पुराने मंत्री भी हैं और भी जो सहयोगी थे उन्होंने सोचा कि ये जो व्यक्ति जा रहे हैं सही अर्थों में यही इस राज्य की देखभाल कर सकते हैं। तो उन्होंने उनके सामने प्रार्थना की कि आप इस राज्य को संभालो, और जो गुरु है उसको उस राज्य का राजा बना दिया गया और जो शिष्य है वो उस राज्य का मंत्री बन गया। राजा बनते ही गुरु ने सबसे पहले यह आदेश दिया कि पिछले जितने भी नियम कानून हैं जो गलत थे वो सारे बदल दिए जाएंगे, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण ये था कि जो दिन है उसको पहले रात समझा जाता था, नाउ इट विल बी कंसिडर्ड डे एंड नाइट्स विल बी कंसिडर्ड एज नाइट्स एंड नथिंग वुड बी अवेलेबल इन जस्ट वन टू डू एवरीथिंग, इट विल बी ऑन द बेसिस ऑफ लॉजिक एंड प्रॉपर रीजन। ओके, सो दिस इज दैट इम्पोर्टेंट डिसीजन दैट वॉज टेकन बाय द
the new king, that means that guru. And now there was no place, there was no room for any foolishness in that kingdom. Now that kingdom, it was not considered as a kingdom of fools. Okay, now it is the real kingdom, because the guru, now it will, now the guru had decided to change everything that was illogical and that was baseless. Okay, so this was the thing that was the turning point of this story. Okay, matlab kul milakar is story se jo ek tarah ka message hai, it is that in any situation we should be behaving wisely. We should not feel that any situation, it should be according to our wish only. जैसे शिष्य ने सोच लिया था कि यहाँ पे सब कुछ फ्री का मिल रहा है या सस्ता मिल रहा है, तो ऐसा नहीं हो सकता. We should act according to our wits only. हमें अपनी बुद्धि का प्रयोग भी करना चाहिए कि स्थिति कुछ भी हो, हमें अपनी जो wisdom है उसको नहीं खोना चाहिए. And if we do accordingly, then certainly the whole world, it will be heaven for us. Okay, so I told you in bilingual method today. I hope you understood the story very well. So keep watching and keep learning. Thank you.